हो गया बजाज पल्सर 180, ये हो गया पुराना पिस्टन हम ले गए थे, ठीक है ना। ये हो गया न्यू पिस्टन। तो दोस्तों मैंने उषा का ढूंढे नहीं मिला, तो 22 का मिला लास्ट में, 25 का नहीं मिला दोस्त, 50 का लगाए, 25 का मिला ही नहीं, तो इसलिए हम 50 ही लगाए। कोई बात नहीं, यहाँ पे पैकिंग भी डाल दिए और थोड़ा नजदीक आप। तो दोस्तों ये बोरिंग किया हुआ, ठीक है ना, बहुत अच्छा बोरिंग किया, बिल्कुल बोरिंग अच्छा किया, कोई सीधा इसका से क्रोसिंग बोरिंग है और बिल्कुल सही है, ये बोरिंग सही है, बिल्कुल सही है और ये चलने का लायक है बोरिंग, ठीक है ना। अगर पिस्टन दोस्तों, ये पिस्टन अगर हमको उषा का मिल जाता तो थोड़ा अच्छा होता, थोड़ा सा क्या 25% ज़्यादा भरोसा होता। ये बॉयस का है, तो मैंने रिंग पिस्टन इसमें फिटिंग कर दिए। अभी इसमें थोड़ा सा इंजन ऑयल डाल के फटाफट से हम लोग फिट कर लेते, आदमी काम है, ठीक है ना। यहाँ पे हेड भी हम लोग भाल्व न्यू डाल दिए, ओरिजिनल जेन्युइन भाल्व डालते हैं और इसमें हम लोग पैकिंग भी डाल दिए, बोलो पैकिंग मतलब गैस्केट, ये हो गया जेन्युइन हेड गैस्केट, ठीक है ना। 103 रुपये इसका और ये डब्बा थोड़ा फट गया बॉयस का, पल्सर का ये पिस्टन हो गया दोस्तों 938 रुपया का लीज है, बॉयस का 938 रुपया। मान चले पिस्टन का 1000 रुपया कीमत है दोस्तों, मान चले 1000 रुपये। इसका काटिंग लगता है प्लेट का और ये गारंटिंग तो हम लोग करते हैं, तो इसका अलग से 100 रुपया लेंगे गारंटिंग का, ठीक है ना। गारंटिंग का 100 रुपया लेंगे अलग से और इसमें इतना ही खर्चा हुआ। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो फटाफट से हम लोग यहाँ पे फिट कर लेते हैं दोस्तों। इसमें अभी ऑयल डाल देते हैं थोड़ा सा, ठीक है ना, नया ऑयल, ताकि रिंग जहीं पे फंसा दे वहीं पे अटक जाए, ठीक है ना घूमे। थोड़ा सा इधर ऑयल डाल देते हैं ताकि बिल्कुल सही हो जाए। और इधर थोड़ा नजदीक आओ, यहाँ पे दिखाई देता है गैपिंग। तो दोस्त एक हो गया देखे कार्बोरेटर, एक हो गया इधर हो गया, या दिखाई देता ना मुठो, हाँ अच्छे से दिखाओ, देखिए तीर का निशान, साइलेंसर एक हो गया कार्बोरेटर और ऑयल रिंग एक इधर है, दिखाई देता ना, एक इधर दूसरा इधर। तो फटाफट से हम लोग ऐसे फंसा लेते हैं। तो दोस्तों हम लोग फंसा दे, 2 आदमी इसलिए देखा नहीं पाए, ठीक है ना। अभी एक आदमी देखे पकड़ रहे थे, तो मेरा हाथ में अभी कैमरा है, तो ऐसे फंसा दे, ठीक है ना। तो फटाफट से अभी हेड गैस्केट में रेसिवन से हेड भी फंसा लेते, का यहाँ पे हम लोग का भाल्व सेटिंग हो गया, ठीक है ना। तो फटाफट से हम लोग फंसा लेते हैं दोनों आदमी मिलके। तो दोस्तों पूरा तरीका से बैठ गया, यहाँ पे तीर का निशान है साइलेंसर का तरफ, ठीक है ना। तो देखें टाइमिंग चेन का पेड भी फंसा दे। अभी हेड गैस्केट खोल के इसमें रेसिवन डाल के फंसाते। तो दोस्तों देखिए हेड गैस्केट भी हम लोग फंसा दे, यहाँ पे 2 बोस फंसा दिए। अभी हम लोग फंसाएंगे हेड, मेरा हाथ में अभी हेड है। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो हम लोग 2 आदमी हैं, इसलिए देखिए हम लोग दोनों हैं, तो फटाफट से हम लोग फंसा लेते हैं, ठीक है ना। इसका काम होने के बाद हम लोग के पास 2-3 गाड़ी है, थोड़ा रिपेयर करना है हल्का हल्का। हम लोग बोले 6 बजे हम लोग हाथ लगाएंगे, ठीक है ना, 6 बजे से 8 बजे, 2 घंटे में 3 गाड़ी का काम करना है। तो फटाफट से हम लोग इसको फंसा लेते हैं। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो फटाफट से हम लोग फंसा लेते हैं इसको। तो दोस्तों हम लोग हेड भी फंसा दे, ठीक है ना। 2 आदमी है, थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, तो फटाफट से हम लोग कि हम सबको फंसा के टाइमिंग मिला के फटाफट से हम लोग स्टार्ट सब फंसाते, ठीक है ना। फटाफट से हम लोग शुरू कर देते इसका फंसाना, चलो। तो दोस्तों देखिए हेड भी फंसा दे, हम लोग कैम सब भी फंसा दिए। ये खुले नहीं, डायरेक्ट चेंज खुले थे, इसे डायरेक्ट फंसा दे, ठीक है ना। नहीं तो हम इस पॉइंट को निकाल लेते हैं, ये लेंगे खुल के, इस बार नहीं निकले, डायरेक्ट निकाल दे। थोड़ा सा मुश्किल हुआ मगर हो गया। देखिए यहाँ पे 1 पॉइंट, यहाँ पे 1 पॉइंट, मतलब टाइमिंग अभी बिल्कुल सही जगह में। रबर में रेसिवन लगा रहे, अब फटाफट से ढक्कन लगाएंगे, टाइट कवर का कवर लगा के फटाफट से हम लोग स्टार्ट सब टाइट कर देंगे, ठीक है ना। यहाँ का बुश में रेसिवन डाल दे। तो अभी फटाफट से बुश को भी हम लोग फंसा देते हैं, थोड़ा हाथुरा मार देते ताकि बैठ जाए। इसका छोटा सा की रहता है इसमें एलिंग की, तो फटाफट से फंसाओ अच्छा से। तो फंसाता है, फटाफट से अपना काम कंप्लीट कर लेते, ठीक है ना। अभी कैमरा मेरा हाथ में दोस्तों। तो दोस्तों अभी हम लोग स्टेट फंसा रहे हैं, ठीक है ना। 14 नंबर स्टेट, वहाँ पर नाट समेत खुल गया। तो 2 इधर से हम फंसा दें और बहुत सारा सामान इसमें जेन्युइन डाल दे। का बड़ा गाड़ी है दोस्त, बड़ा गाड़ी में जेन्युइन डालना ही पड़ेगा इसमें। देखें
जेनुइन नहीं डालने से नहीं होगा, कई गाड़ी रफ्तार में चलेगा, इसलिए जेनुइन डालना चाहिए 180। तो फटाफट से हम लोग फिट कर लेते इसको। चलो लगाओ यहाँ पे 2 8 नंबर बराबर स्ट्रेट लगेगा दोनों तरफ। फंस गया। अभी यह क्या होता है, ये सब छोटा छोटा लगेगा, ठीक है ना। हम लोग फटाफट से फंसा लेते हैं। इधर भी खुला हुआ है, तो तुम भी इधर फंसाओ। तो फटाफट से हम लोग टाइट कर लेते हैं सबको, ठीक है ना दोस्तों। फटाफट से टाइट करो। तो दोस्तों उस तरफ भी प्लग चेंज कर दे चैंपियन का, इस तरफ भी नया लगा देते हैं चैंपियन का। फटाफट से फिट कर लेते हैं। उधर भी नया लग गया, पहले लगा दे। इधर देखे पुराना वाला 2 एक लग गया, अभी दूसरा लगाते चैंपियन का। तो दोस्तों साइलेंसर फिट हो गया है ना। अभी थोड़ा बहुत काम है, टाई फिट मिला के स्टार्ट करेंगे हम लोग। फटाफट से टाई फिट भी मिला लेते हैं दोस्तों। इधर का काम बिल्कुल कंप्लीट, ठीक है ना। अभी हम लोग करेंगे स्टार्ट। हम लोग दोस्तों 2 आदमी है, इसलिए दिक्कत हुआ। फिर भी हम लोग जितना कोशिश किया देखे तो मारते से। तो दोस्तों इंजन ऑयल उठना शुरू हो गया, कोई दिक्कत नहीं। इंजन ऑयल बिल्कुल उठता है, तो इंजन ऑयल उठता है। तो दोस्तों कार्बोरेटर में पेट्रोल में इसलिए बंद हो जा रहा है, तो हम लोग थोड़ा पत्ते लगा के हाईवे में गाड़ी बहुत चला इसलिए प्रॉब्लम हो रहा है। तो ये पत्ते हम लोग लगाते हैं, फटाफट से हम लोग टैंक लगा के स्टार्ट करके इसका साउंड सुनाते, ठीक है ना। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, तो अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और दोस्तों का जरूर शेयर कीजिएगा। अभी हम तुरंत बताइए तो इसमें टोटल खर्चा कितना हुआ, कितना का पार्ट्स लग गया और कितना हम लोग का मजदूरी। तो फटाफट से हम लोग इसको फंसाते हैं, ठीक है ना दोस्तों। तो इसका काम बिल्कुल कंप्लीट। तो अभी टैंक में लगा दे मारते से, तो अभी स्टार्ट है गाड़ी, ठीक है ना। बिल्कुल अभी देखिए इधर बंद हो गया, मारते से बिल्कुल टाइम से कोई प्रॉब्लम नहीं। अब स्टार्ट किया गाड़ी, थोड़ा सा बंद कर दीजिए, ये तो मेरा बात समझ में नहीं आएगा दोस्तों। इसमें लग गया 2 प्लग, ठीक है ना। 2 प्लग लग गया 120 रुपया करके, 240 रुपया का प्लग, ठीक है ना। एक प्लग का दाम 120 रुपया करके 240 का प्लग लग गया। ये हेड गिस्क का दाम है 103 रुपया और जो बोलक फिटिंग है उसका दाम लिया 40 या 45 रुपया, ठीक है ना। मान चले 40 रुपया, मान चले 10-20 रुपया कम बेस हो सकता है। तो हम लोग को चारों से मेकअप कर लेते हैं। तो दोस्तों और ये हो गया पिस्टन। तो इसका ये पिस्टन का कीमत है दोस्तों 938 रुपया, ठीक है ना। 938 रुपया मतलब 1000 रुपया मान चले। इसमें बोरिंग खर्चा है, लेट का बोरिंग खर्चा 1000 रुपया मान चले। और ये हो गया दोस्तों भाल्व का हो गया 357 रुपया। अभी नया MRP का रेट है 357 लिखा हुआ है, न्यू माल है, ठीक है ना। वो यार कितना 321 बहुत पुराना हो गया। वो इसका भाल्व का रेट ज्यादा हुआ नहीं, ऑनलाइन चेक भी क्या 357 रुपया भाल्व का रेट है। अलग से भाल्व सील लिए, ठीक है ना। भाल्व सील का डब्बा किधर गया यार, अभी बताइए इसका भी दोस्तों। पीछे में था भाल्व सील का डब्बा 62 रुपया भाल्व सील का हो गया, ठीक है ना। तो दोस्तों और हेड जो हम लोग गारंटी उसका 100 रुपया अलग से लेंगे। आज दोस्तों देखिए एक एसी बम बिल्कुल खत्म हो गया, अभी दूसरा है। तो 30 दुगुना 60 रुपया हम लोग एसी बम का लेंगे। इंजन ऑयल कैस्ट्रॉल कंपनी का इंजन ऑयल उसका लेंगे 400 रुपया दोस्त, ठीक है ना। और जो हम लोग फुल फिटिंग के अभी क्या करेंगे, चेन ब्रेक जो भी है, हैंडल पेंडल जो भी रिपेयर करना हम लोग कर देंगे और वॉश करके बिल्कुल गाड़ी न्यू जैसा बनवा देंगे, ठीक है ना। टोटल कंप्लीट हो गया
आप बोलेगा आप लोग का मिस्त्री चालू ना रहे, बोले बहुत अंगला मिथुन में अपना मिस्त्री चालू तो बताओ यार, लेबर चालू तो हम बताएंगे। तो दोस्तों अपना गाड़ी लेके गए, 100-150 का तेल जलता है, ठीक है ना। एक तो इसका पिस्टन नहीं मिला, 2-3 पार्ट्स का दुकान में ये तब मिला, वो फिर वॉइस का मिला दोस्त, वॉइस कंपनी का अच्छा। तो मेरा ख्याल से अगर उषा मिल जाता तो ज़्यादा अच्छा होता। ये भी वॉइस है, चलेगा बिल्कुल अच्छा है। ये भी उषा का ही था, उषा नहीं मिला तो वॉइस का लगाए, ये भी सही है, चलेगा। बोरिंग मेन हो गया दोस्तों, बोरिंग अच्छा से किया हम लोग, फिटिंग भी अच्छा से किए। और ये गाड़ी चलेगा एकदम न्यू जैसा, टांच हो गया। जो ऑयल कैप्टन का प्रॉब्लम था, व्हाट स्मोक प्रॉब्लम मतलब धुआं का सादा धुआं, वो बिल्कुल सही हो गया। कहीं पिस्टन लगा दिया, भाल्व लगा दिया, और अभी इसका पिकअप भी ज़्यादा होगा दोस्त। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा, तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों, जरूर शेयर कीजिएगा। बहुत आदमी घबरा जाता है तो धुआं मरता है, हो सकता है इंजन खोलना पड़ेगा, 6-7 हज़ार 10 हज़ार खर्चा। नहीं दोस्त, अगर आपका केरांग सही है, सिर्फ हेड बोलो खोलना है, तो 2000 में भी कंप्लीट हो सकता है, 2500 में भी कंप्लीट हो सकता है, 3000 में भी हो सकता है, किला स्लैब भी आपको डालना है तो 4000 5000 जैसा पार्ट्स लगेगा दोस्त वैसा बिल होगा आपका, ठीक है ना। हम जो बिल बताए वैसा करीब इसका बिल होगा दोस्तों 3032 का आसपास। और मेरा मजदूरी लेंगे इसका दोस्तों 800 रुपया, ओनली 800 रुपया मजदूरी लेंगे। सुबह हम लोग खुले, अभी टाइम भी काफी हो गया, 4:30 हो गया। खुलने में तो 1 घंटा लग गया, फिटिंग करने से भी 1 घंटा लग गया। और किशनगंज में 2-3 घंटा का मामला, इधर उधर के माल एक मिलता है, एक नहीं मिलता है, वही दिक्कत। करीब देखिए ये खुले हम लोग 10 बजे, 1 2 3 4 5 6 सारों 6-7 घंटा हो गया। अभी आधा घंटा काम है तो 7 घंटा में कंप्लीट हो गया गाड़ी बिल्कुल टफ। तो दोस्तों मेरा मजदूरी लेंगे 800 रुपया इसका, ठीक है ना। 180 पल्सर या 220 इसका 800 रुपया मेरा मजदूरी है। अगर फुल इंजन खोलेंगे अभी बहुत आदमी बोलेगा दोस्त हम लोग कह रहे हैं तो 300 में बना देता है, तो दोस्त 300 में कैसे बना देगा। तो दोस्त तो पार्ट्स में थोड़ा सा 19-20 हो सकता है। और जो भी हम लगाते हैं सब ब्रांडेड पार्ट्स लगाते हैं, और आप लोग को बताए थे ये पार्ट्स लगे इतना कीमत है। मेरा मजदूरी मेन, मेरा क्या बचेगा, मेरा मजदूरी हो गया मेन दोस्तों, 800 रुपया मेरे को मजदूरी लेना है। और सब तो हम बता दें इतना पार्ट्स लगा, इतना कीमत है टोटल, तो हम बता देते दोस्त। तो दोस्तों थोड़ा सा अभी ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, अगर अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक करिएगा। फिर से बोलते हैं, अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप लोग को मतलब पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, अगर पसंद नहीं आया तो डिसलाइक कर देना, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।